हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, अगर आपके इंडोर यूनिट में बहुत ज़्यादा साउंड की आवाज़ आ रही है और आवाज़ कर रहा है तो उस समय क्या फॉल्ट होता है, तो आप स्टेप बाय स्टेप कैसे चेकआउट कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, जो आपका यूनिट है हो सकता है उसकी बॉडी जो होती है वो कहीं से मतलब लूज़ हो या टेप वगैरह लगा होता है, तब वहाँ पे ये दिक्कत आती है। जब उसके लॉक टूट जाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे वाइब्रेशन की आवाज़ आती है, वाइब्रेट करता है इंडोर आपका, या फिर आपका फ्लैप के लॉक टूट जाते हैं तब वो वाइब्रेशन करते हैं। तो आप क्या करें, उसको पहले आप देख लें कि आपका जो पैनल है उसको ओपन करें। उसके बाद आप लॉक देख लें तीनों की लॉक आपके टूटे नहीं हो। अगर लॉक टूट जाते हैं तो वहाँ पे भी वाइब्रेशन की आवाज़ आती है। तो अगर लॉक टूट जाते हैं तो वहाँ पे आप टेप अच्छे से लगा सकते हैं जिससे कि आपकी वाइब्रेशन ना हो, ठीक है। तो एक तरीका ये है। और अगर आपके पास लॉक है तो फेविक्विक से चिपका के आप उसको अटैच कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपकी अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही है तो आप उसको रिप्लेस भी कर सकते हैं। यहाँ पर क्या है, ब्लोअर मोटर। अगर ब्लोअर मोटर की आपकी जो बुश होते हैं वो बहुत ज़्यादा जंग खा जाते हैं, तब वहाँ पे ब्लोअर मोटर आपका आवाज़ करेगा। तो आपको क्या करना है, इसको देख लेना है कि आपके जो बुश हैं वो एकदम क्लीन होना चाहिए, अच्छे से होना चाहिए और वहाँ पे जंग नहीं होना चाहिए। अगर आपके बुश में बहुत ज़्यादा जंग होगी तभी ये दिक्कत आएगी, ठीक है। दोनों साइड आपको बुश को देख लेना है। उसके बाद आपको मोटर देख लेना है, जो मोटर है वो भी साफ्ट उसकी आवाज़ नहीं करे, या फिर आपका जो ब्लेड हैं, ब्लोअर के ब्लेड होते हैं वो टूट जाते हैं या फिर टूट के इसमें गिर जाते हैं, तब ये दिक्कत आती है। वहाँ पे ब्लोअर मोटर आपका आवाज़ करेगा और आपके इंट्रो में आवाज़ होगी। ये जो मोटर होती है, मोटर को आपको देख लेना है कि इसकी बैंडिंग एकदम प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, या फिर इसके बुश नहीं मतलब गल जाना चाहिए। अगर बुश जो होते हैं ख़राब हो जाते हैं बुश, तब भी ये दिक्कत आती है। तो आप स्टेप बाय स्टेप सारी चीज़ चेकआउट कर लें और मोटर की बैंडिंग भी चेकआउट कर लें कि मोटर हीटअप पड़ती है तब भी वो आवाज़ करती है, या उसके या फिर बेरिंग ख़राब हो जाती है तब ये दिक्कत आती है। उसके बाद ये सारे लॉक आप देख लें कि लॉक कहीं से टूट नहीं हो। अगर लॉक टूट गए हों तो आप उसको भी देख लें कि साउंड करेगा इंडोर आपका। तो आप इस चीज़ को स्टेप बाय स्टेप चेकआउट कर लें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो अभी यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो ब्लोअर मोटर है एकदम प्रॉपर तरीके से, कोई दिक्कत नहीं। अगर ब्लोअर मोटर का साइज़ भी छोटा बड़ा होगा, कभी ऐसा होता है टेक्नीशियन चेंज कर देंगे, तो वहाँ पे क्या होता है, दो दिक्कतें क्रिएट होती हैं। एक तो आपका फ्लो कम आएगा, दूसरा आपका ब्लोअर मोटर भी साउंड करेगा। तो फ्रेंड्स, ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नहीं विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।